हाय फ्रेंड, जैसे आप देख सकते हैं आज है 3 जनवरी। टाइम हो रहा है 11:45। और आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन में कुछ अलग आपको दिख रहा होगा। फ़ॉन्ट चेंज किया हुआ है, आपको ऊपर 4G का सिंबल आप देख सकते हैं अलग होगा, या फिर जो लिखा हुआ है सिक्योरिटी गैलरी अलग होगा। तो ये कैसे हुआ है इसको बताने के लिए मैं बताना चाहता हूँ। मेरे पास अब एक अपडेट आया है जो है MIUI की तरफ से। MIUI 8.1.1 स्टेबल वर्जन का अपडेट आया है। सब देख सकते हैं कितना हर चीज़ की फ़ॉन्ट चेंज हो गई है। ये जो फीचर था तो MIUI 7 में था, लेकिन MIUI 8 में चला गया था, उसको कम बैक किया है MI ने। चलिए क्लिक करते हैं थीम्स पे। तो पहले आप देख सकते थे कि पहले सिर्फ MIUI थीम्स में थीम्स और वॉलपेपर्स आते थे, लेकिन अब इसमें ऐड किया गया है रिंगटोन्स एंड फॉन्ट। जो फॉन्ट इसको इस अपडेट को अपलोड किया गया है सिर्फ फॉन्ट्स को मेजर इशू बता के, कि बहुत लोगों ने कम्युनिटी में कंप्लेन किया था कि फ़ॉन्ट का जो फीचर 2000 जो पिछले वर्जन में था 2016 में जो लॉन्च हुआ था MIUI 17 का, 2015 में जो लॉन्च हुआ था MIUI 7 का, और जो 2016 में लॉन्च हुआ MIUI 8 में चला गया था उसके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रिव्यू देखने के लिए। तो इसके लिए हम पहले देखते हैं, पहले रिंगटोन देख लेते हैं, रिंगटोन फैसिलिटी। इसमें आप देख सकते हैं सब हिंदी रिंगटोन्स हैं बॉलीवुड के। पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा, खेलते खेलते एक तितली न सब बॉलीवुड के गाने हैं, खुदा भी जब तुम्हें मेरे पास। नए पुराने सब। अगर आपको हॉलीवुड के गाने या इंग्लिश सॉन्ग्स या एल्बम सुनने हैं तो उसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा रिंगटोन्स यू वांट पे। इसमें देख सकते हैं कितने सारे हॉलीवुड के गाने हैं, जैसे कि मार्टिन गैरिक्स एनिमल, डेविड गुएटी का भी है। इतने सारे गाने हैं हॉलीवुड के। जैसे कि ये गाना मेरे को मिला है एवरीबॉडी, डेविड गुएटी टाइटेनियम का। मैंने कुछ ऑफलाइन सेव करके रखे हैं रिंगटोन्स, जैसे कि देखा जब से बॉलीवुड में दर्द दिलों के कम। और जो अभी मेरा प्रेजेंट का रिंगटोन है वो है जस्टिन बीबर का बॉयफ्रेंड। जैसे आप देख सकते हैं इसी मेरा अप्लाई किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे एक सिंबल बनाया है उन्होंने, जो एकदम छोटी छोटी चीज़ें जो MIUI ध्यान रखते हैं, MIUI के नए वर्जन में ध्यान रखी गई है। आई एम इम्प्रेस्ड विथ MI इंडिया, थम्स अप। चलिए, ये अगर आपको ट्यून अच्छा लगता है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। If I was your boyfriend, never let you go, keep you on my arm, girl, you never be alone. I could be a तो चलिए पीछे चलते हैं, हम चलते हैं मेन जो हमारा फोकस है फॉन्ट्स का। जैसे आप देख सकते हैं ये सब फॉन्ट जो ट्रेंडिंग है वो अभी ये सब ट्रेंडिंग है। अगर आपको और चाहिए तो आप टॉप चार्ट्स में जाके देख सकते हैं। यहाँ पे लिमिटलेस है फॉन्ट्स। अगर आपको बोल्ड वर्जन्स चाहिए तो बोल्ड पे आप क्लिक करके बोल्ड वाले देख सकते हैं। तो चलिए एक अप्लाई करके आपको दिखाते हैं। जैसे कि ये वाला मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, मोबी डिकोर। इसको अप्लाई करते हैं। ये हो रहा है डाउनलोडिंग। देख सकते हैं ये स्टार्ट हो रहा है। इसको अप्लाई करना है, अब अप्लाई हो गया।
लोडिंग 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 हो गया। चलिए देखते हैं इसे क्या इफेक्ट आया है। आपने देखा था मेरा कैसे पहले 4G ऊपर लिखा हुआ था, अब देखिए कैसा हो गया है, सब फ़ॉन्ट चेंज हो गए एकदम से। ये एक आपको एक अलग एक्सपीरियंस देता है। बहुत अच्छा फीचर ऐड किया है MIUI ने यहाँ पे। अगर आपके फ़ोन में अगर ये अभी तक अपडेट नहीं आया है तो आप इसके लिए वेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप आ गया है तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। आपको बस ध्यान रखना पड़ेगा कि ये है MIUI 8.1.1, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है। या फिर आप MIUI के अपडेट पैनल में जाके भी इसको देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ MIUI 8.1.1 स्टेबल वर्जन है ये। तो थैंक यू फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने के लिए। मेरा यूट्यूब चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड।